अच्छी खासी तेज़। और एक वीरान सी गली में जा रहे हैं। गली तो नहीं है, एक पहाड़ी के ऊपर है ये जगह, दोनों तरफ जंगल ही जंगल है। और हाँ, कोई बंदा नहीं इधर, कोई एक बंदा भी नहीं है यहाँ पे। आप देख लें, बिल्कुल खाली रोड है, बिल्कुल पहाड़ों के बीच में, ग्रीनरी के बीच में स्विमिंग पूल बना हुआ है। हेलो एवरीबॉडी, लव्स फ्रॉम इंडोनेशिया। तो कैसे हैं आप सब, खैरियत से हैं? आज सीन यह है कि आज आपका भाई सुबह सुबह उठ गया, तकरीबन 5:40 हो गया सुबह के। और आपका भाई देखिए फुल ट्रैक सूट पहन के तैयार हो गया, नहा भी लिया, शावर ले लिया, सब कुछ हो गया। सीन ये है कि आज आपका भाई जा रहा है घूमने फिरने के लिए, पहाड़ों की सैर करने के लिए। तो जनाब मैं अपनी एक दोस्त के साथ जा रहा हूँ। जकार्ता के पास एक सिटी है बोगोर, बोगोर के साथ एक और सिटी है, उसका नाम मुझे भूल के, थोड़ा सा डिफिकल्ट नाम है उसका। वहाँ पर आज मैंने होटल बुक किया हुआ है, वहाँ पर रात को एंजॉय करूँगा और साथ माउंटेन एरिया को भी चलकर एक्सप्लोर करूँगा। समी भी साथ चल रहा है, तो जो जो कुछ होगा आपको चलकर दिखाएंगे। और अभी मुझे थोड़ा सा ब्रेकफास्ट करना है और उसके बाद बैग पकड़ते हैं और नीचे चलते हैं। तो फिर करते हैं ब्रेकफास्ट। आपका भाई अंग्रेज़ आदमी है, अंग्रेज़ों की तरह की ब्रेकफास्ट करता हूँ। सुबह जैम और ब्रेड खा रहा हूँ, साथ कॉफ़ी पीऊँगा। इससे बेहतर कुछ भी नहीं मिल सकता इंडोनेशिया में। जनाब ये बैग है जो कि बहुत ज़्यादा नेसेसरी है, इसके अंदर मेरी सारी ज़िंदगी की सारी चीज़ें होती हैं। जो जो कुछ भी करना होता है इस बैग के अंदर सारा सामान आ जाता है। आपके भाई ने रख लिया है और अभी बस इस बैग को यूँ पकड़ लिया और आज नीचे चलाएँ। तो जनाब आपका भाई नीचे आ चुका है और देख रहे हैं कि सुबह कितना प्यारा मौसम बना हुआ है यहाँ पर। और जो जगह है ना वो बोगोर नहीं है, अजम कोलम कुछ इस तरह करके नाम है उसका। मुझे एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन उसकी समझ नहीं आ रही, आप मुझे कमेंट में बता दें। ये देखें कि यहाँ पर बारिश हुई थी तो कतरे गिरे हुए हैं गाड़ी के ऊपर है। और बस अभी गाड़ी के अंदर हमने सामान रखना है और निकलते हैं। यहाँ से 3 घंटे की ड्राइव है जकार्ता से। तो यह है कि मज़ा आने वाला है। हम हाईवे को यूज़ करते हुए जाएंगे। तो हाईवे के ऊपर तो आपको पता है कि ट्रैफिक वैसे भी नहीं होती और हम सुबह सुबह जा रहे हैं तो बिल्कुल खाली रोड होगा। सही गाड़ी को स्पीड के साथ लेकर जाएंगे अजंग कोलंग, पता नहीं क्या है अजंग कोलंग, बस इतना पता है कि माउंटेन एरिया वो। ये देख रहे हैं जनाब, गाड़ी हो गया स्टार्ट और उसके पीछे हमने सारा सामान रख लिया। ये देखें काइट्स भी लेके जा रहे हैं, प्रॉपर पिकनिक करनी है हमने, अच्छी तरह से एंजॉय करेंगे चल के वहाँ पे। और अभी इसको करते हैं बंद ताकि फिर निकले हम। तो जनाब आपका भाई देखें गाड़ी के अंदर आ चुका है और बस हमारा जो है ना रास्ता स्टार्ट हो गया। तकरीबन अगले 3 घंटे में आपका भाई पहुंच जाएगा अपनी डेस्टिनेशन पर। डेफिनेटली आपको पूरे 3 घंटे नहीं दिखाऊंगा, बस अच्छी अच्छी चीज़ें दिखानी है मैंने आपको। ये देखें अभी हम हाईवे पर जा रहे हैं, हमने आगे की मेरी दोस्त गाड़ी ड्राइव कर रही है, उसके बराबर भी उसकी एक और दोस्त बैठी हुई है, ये समी बैठा हुआ है और ये पीछे हमारी पतंग पड़ी हुई है। देखें कि अभी ट्रैफिक इतनी खास नहीं है, बड़ी बसें चल रही हैं और हाईवे पे काफ़ी ज़्यादा स्पेस है, तो हम अपनी स्पीड के साथ जा सकते हैं, जितनी मर्ज़ी हम स्पीड पर चलने जाएँ। ये देख रहे हैं जनाब, इस तरह लग रहा है कि दुबई की हाईवे है, जबकि ये दुबई की नहीं है, ये इंडोनेशिया की हाईवे है। लेकिन काफ़ी अच्छी बनाई हुई है, काफ़ी ज़्यादा फ्लाईओवर्स और इंटरचेंज बनाए हुए हैं रास्ते में। आपका भाई सो गया हुआ था और ये देखिए सभी भी अभी उठ गया मेरी आवाज़ सुन के। तो रास्ते में जनाब बारिश शुरू हो गई और मौसम बहुत प्यारा हो गया, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें कि रास्ते में बारिश हो रही है और बहुत प्यारा लग रहा है। बाइकर चल रहे हैं आगे, देख रहे हैं हाईवे के ऊपर साथ। देखेंगे लेफ्ट साइड पे कितनी ज़्यादा ग्रीनरी है और बारिश में तो फिर आपको पता है इंडोनेशिया कितना प्यारा लगता है। ये देखें बारिश तेज़ होती जा रही है तेज़ और बहुत तेज़ हो गई है कि बारिश है। ये मेरे दोस्त ने ये वाइपर फुल स्पीड पर कर दिए हुए हैं। तो जनाब ये सरंग सिटी जो है ना, एक छोटा सा सिटी है, वहाँ पर पहुँच गए हैं अभी हम। लेकिन यह है कि रास्ता हमारा ख़त्म नहीं हुआ, अभी और जाना है भाई, अभी तो बहुत दूर है। ये सरंग का बाज़ार है, ये देख रहे हैं आपके, ये छोटी छोटी दुकानें बनी हुई हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट खड़ी हुई है। सरंग, छोटा सरंग, बस ये टोयोटा का शोरूम भी आ गया है। मुझे बहुत नींद आई है, ये मुझे ना पिलो नहीं मिल रहा, पिलो पीछे पड़ा हुआ है ट्रंक में और वो मेरा हाथ नहीं पहुंच रहा हुआ तक। तो नींद मुझे आई है, मैं किस तरह नींद पूरी करूँ यार अपनी। यार मुझे ना अभी सही अच्छी खासी सर्दी लग रही है। एक तो गाड़ी में एयरफोन लगा हुआ, मैंने इसको बोला कि कम करो, तो इसने कर दिया। लेकिन ये है कि बाहर बारिश हो रही है और यहाँ पर जो वेदर है ना ये ठंडा ही रहता है। तो जकार्ता में तो अच्छी खासी गर्मी बढ़ रही होती है, यहाँ पर सर्दी का पीछे मेरा ट्रंक में पड़ा हुआ है यार, मेरा बैग, उसके अंदर हुडी पड़ी हुई है। अभी हम किसी जगह पर गाड़ी रोकते हैं फिर मैं हुडी पहन लेता हूँ,
के साथ इस तरह का नहीं रहा जाएगा। सर्दी बहुत ज़्यादा लग रही थी कि आखिरकार आपके भाई ने देखें हुडी पहन ली है। अभी सर्दी का मसला नहीं है क्योंकि पहले मुझे सर्दी की वजह से नींद आ रही थी। ये देखें बिस्किट खाती हैं आपके भाई। जनाब सर्दी का इलाज तो कर लिया, लेकिन अभी भूख का इलाज किस तरह करना है उसका इलाज भी है। ये देख रहे हैं कि ये कुछ स्नैक्स पड़े हुए हैं। देखिए इसके अंदर पास्ता पड़ा हुआ है, ये भी कुछ कुकीज़ हैं, ये बिस्किट पड़े हुए हैं, ये खाते हैं अभी। ये वाला जो बिस्किट है ना बहुत मज़े का है, कोकोनट है और साथ ऊपर मीठी मीठी शुगर लगी हुई है। जनाब ये हमारे जो दोस्त है ना बहुत बहादुर बंदी है। यकीन करें जिस रास्ते में हम जा रहे हैं ना, यहाँ पे मैं अकेला आता तो मैं डर जाता। ये देख रहे हैं आप कि कितने ज़्यादा बड़ा जंगल है, इतने इतने ऊंचे दरख्त हैं। और अगर आप सामने देखेंगे तो बारिश हो रही है अच्छी खासी तेज़। और एक वीरान सी गली में जा रहे हैं, गली तो नहीं है, एक पहाड़ी के ऊपर है ये जगह, दोनों तरफ जंगल ही जंगल है। और कोई बंदा नहीं इधर, कोई एक बंदा भी नहीं है यहाँ पे। आप देख लें बिल्कुल खाली रोड है और उसको कोई डर नहीं लग रहा है। देख रहे हैं अगर इस तरफ देखेंगे तो ये देखें जंगल ही जंगल है, जंगल ही जंगल है। इस तरह का जंगल है कि ये जो पनामा के जंगल होते हैं ना, बिल्कुल उस तरह का जंगल लग रहा है मुझे। देखें आगे से अगर कोई आ जाए ना, कोई फॉर एग्जाम्पल कोई चोर शोर आ जाए, इधर गाड़ी पकड़ के हमें ठोक दें पकड़ के। आपको लग नहीं रहा चोर के बोला पूछा वो क्या नहीं यकीन करें इस तरह का जंगल यार मैंने तो पहले देखा ही नहीं है। देखिए यकीन करें ये इसी तरह मूवी वाला सीन चल रहा है, खो जाएंगे, पेट्रोल खत्म हो गया, ये इस तरह का मसला हो गया, फिर आदमखोर आ जाएंगे पकड़ के खा जाएंगे। देख रहे हैं आप यार, ये देखें ये कितने कितने दरख्त, इस तरह किस तरह के दरख्त हैं यार। देख रहे हैं ना दरख्त इतने ज़्यादा झुके हुए हैं। ये देखें देख रहे हैं अबे ये देखो दरख्त टूटे भी हुए हैं बीच में। अगर ये दरख्त टूट के हमारी गाड़ी पे गिर गया ना, पनामा के जंगलों से गुजरा गया इस पे। ये देखें कि अभी यहाँ से चढ़ाई चढ़ी जाएगी, यहाँ से एक भी दरख्त टूट के गिर गया ना बचना नहीं है हमने। मुझे लगता है अभी डायनासोर भी आएगा जुरासिक पार्क में ना जंगल लग रहा है। इस जंगल के अंदर जनाब चीते, ज़ेब्रा, मच्छर, मक्खियाँ, सांप और गिद्दड़ और चीले, हर किस्म के जानवर आपको मिल जाएंगे। बंदर, चूहे, इसके अलावा कौन सा जानवर होता है यार, शेर, ज़राफ़ा, इसके अलावा भैंस, और कौन सा जानवर है, हर किस्म का जानवर आपको मिल जाएगा। लीजर्ड इसके अलावा रीछ, हर किस्म का जानवर आपको मिलेगा। ये देखें जनाब हम पहुंच गए हैं बुकित वारवांगी, पता नहीं इस तरह का कोई नाम है इसका। ये देखें बहुत ही मज़े का रास्ता था। इस तरफ भी अगर आप देखेंगे तो रास्ता कितना मज़े का है, बहुत ज़्यादा दरख्त हैं, पहाड़ियाँ, पता नहीं क्या हुआ। तो जनाब ये देखें आपका भाई पहुंच चुका है डेस्टिनेशन पर और बारिश हो रही है यहाँ पर अभी भी। काफ़ी अच्छा सीन बना हुआ है भाई यहाँ पे। ये देखें बारिश हो रही है, फुल ग्रीनरी है, क्या बात है यार, बहुत खूबसूरत है। ये हमने अपनी गाड़ी रोकी है तो ये एक ज़िला है, यहाँ से हम खाना शाना खाएंगे, तो बहुत ही मज़े का सीन है। और यहाँ से भी ना यार मैं कह रहा हूँ कि भाई इस वीडियो को यहाँ पर एंड करते हैं। इसके ऊपर मैं प्रॉपर कोई सीरीज़ शुरू करता हूँ, 5-6 वीडियोज़ निकालूंगा, यहाँ पर आपको दिखाऊंगा सारी। तो अपना बहुत बहुत ख्याल रखें। पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, फिर उसके बाद वीडियो बंद करते हैं। ये चेक करें भाई, थोड़ा सा स्पॉइलर दे देता हूँ क्योंकि अगली वीडियो किस तरह की आने वाली हैं। ये देख रहे हैं कि बिल्कुल पहाड़ों के बीच में, ग्रीनरी के बीच में स्विमिंग पूल बना हुआ है। तो यहाँ पर बहुत आगे मज़े की वीडियोज़ आने वाली हैं। अपना बहुत बहुत ख्याल रखें, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए संपाई जिम्बा लागी, आई लव इंडोनेशिया। ओके।